रेसिपी.com में आपका स्वागत है। मैं सीमा तिवारी। आज आप लोगों को यदि बताऊंगी तो सबसे पहले मेथी, हल्दी या सौंठ जो भी बनाइए उसके लिए चावल भूनना पड़ता है। तो दिसंबर जनवरी के टाइम में नया चावल, नया गुड़ सब कुछ आने लगता है और बहुत ही हेल्दी और टेस्टी जो है चावल से। तो उसके लिए सबसे पहले हम चावल को भूनेंगे। अच्छे से भून करके इसको मिल में पिसाइए या फिर अगर आपका अच्छा मिक्सी हो, फाइन पीस देता हो तो उसमें भी आप बारीक इसको बिल्कुल आटा की तरह बना लेना है। तो सबसे पहले इसको भूनेंगे और फिर ठंडा होने के बाद हम बारीक पीसेंगे। तो सबसे पहले हम गुड़ का पाक तैयार करेंगे। गुड़ का जो है चाशनी तैयार करना है। उसके लिए हम यहाँ 150 ग्राम पानी ले लिए हैं। इसमें हम डालेंगे लगभग 500 ग्राम में 200 ग्राम गुड़। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो या कम तो कम या ज़्यादा कर सकती हैं। ना है थोड़ा चिपचिपाहट हो जाए, एक तार की चाशनी चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा और न ज़्यादा पतला। थोड़ा देखिए इतना चिपचिपाहट आनी चाहिए। तो ये चाशनी बिल्कुल रेडी है। इसको अब हम छान करके इस्तेमाल करेंगे। छन्नी से आप कलछी से निकाल करके छन्नी से छान करके इस्तेमाल कीजिए। ध्यान से, गर्म है गुड़। तो देखिए आज हम बनाएंगे हल्दी के लड्डू। हल्दी के लड्डू बहुत ही सर्दी के दिनों में हल्दी के लड्डू ज़रूर बनाइए। इम्यूनिटी सिस्टम बहुत ही बढ़ता है। और आप हल्दी जब भी इस्तेमाल कीजिए घर में जो मिल में है पिसाया हुआ इस्तेमाल कीजिए या जो भी मिले अब तो मार्केट में। तो हल्दी ये घर का पिसा हुआ हल्दी है। और हल्दी बनाने के लिए हम लिए हैं ये मूंगफली दाना है और ये तिल है। तिल को हम हल्का भून लिए हैं, मूंगफली दाना को भी भून लिए हैं। और ये काजू है, इसको घी में तल लिए हैं। ये बादाम है, इसको भी घी में तले हैं। छुहाड़े को भी घी में तल लिए हैं। मखाने को भी भून के लिए हैं घी में। और ये नारियल है, नारियल को भी घी में भून लिए हैं। किशमिश को नहीं भुने हैं, किशमिश ऐसे ही रहेगा। तो अब हम हल्दी का लड्डू बनाने की विधि बताएंगे आपको। काजू और ये है नारियल, इन सभी चीज़ों को घी में थोड़ा थोड़ा डाल करके अच्छे से तल लेना है। किशमिश को नहीं तलना है क्योंकि अब हम भूनने के बाद इस सभी चीज़ों को जैसे मखाना को और छुहाड़ा है, इन सभी चीज़ों को थोड़ा थोड़ा दरदरा पीस लेंगे। हल्का सा नारियल को दरदरा करना है, ज़्यादा बारीक नहीं, बिल्कुल थोड़ा खड़ा खड़ा चाहिए। मूंगफली दाना का छिलका उतार करके और इसको भी हम पीसेंगे नहीं, बस इसका छिलका उतार देंगे। तो देखिए अब हम हल्दी का लड्डू बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए ये हल्दी, सबसे पहले हल्दी को हम गरम जब तेल करेंगे, क्योंकि ये भुना नहीं हुआ नहीं है, इसमें थोड़ा कच्चापन का स्वाद रहेगा। तो जब घी गरम करेंगे तो उस घी में ही, गरम घी में डालेंगे। तो देखिए यहाँ हम 150 ग्राम देसी घी लिए हैं और घी में हम डाल दें। तो देखिए चावल के आटा जो हम पिसा के रखे हैं उसको लिए हैं, ये 500 ग्राम है। इसमें हम लगभग 200 ग्राम से थोड़ा सा कम घी डाले हैं और ये हल्दी डाल करके इसको अच्छे से पक गया है हल्दी भी। और इन सभी चीज़ों को आटे में अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए चावल का आटा जो है और हल्दी, इसमें घी अच्छे से मिक्स कर दिए हैं। देखिए घी, चावल जो है लड्डू सा बनने लगा है। ये परफेक्ट तरीके से पड़ा हुआ है। अगर आपको कम लगे तो आप ऊपर से भी भरने के टाइम जब हम लड्डू बनाएंगे उस टाइम थोड़ा सा घी इस्तेमाल कर सकती हैं। अब हम इसमें जो भी ड्राई फ्रूट भून के रखे थे उसको डालेंगे। तो मूंगफली दाना है और ये काजू है, इसको भी दरदरा कूट लिए हैं। एक एक चम्मच डालते जाएंगे, आपको जितना ज़रूरत के अनुसार डाल दीजिए। छुहाड़ा है, इसको दरदरा कूट लिए हैं। और ये किशमिश है, यहाँ लिए हैं। ये बादाम है, एक एक चम्मच डाल रहे हैं। अब ये नारियल का पाउडर है, इसको भी दरदरा कूट लिए थे, खड़े नारियल को भून करके, ये भी डाल देंगे। मखाना है, इसे डाल देंगे। 2 बड़ी चम्मच हम डाल रहे हैं। आप कम या ज़्यादा कर सकती हैं, जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हो आप डालिए। अब इसमें हम तिल डालेंगे। तो 500 ग्राम चावल का आटा है, उसमें लगभग हम ये 50 से 70 ग्राम डाल दिए हैं तिल। तिल खाना भी चाहिए, बहुत ही
हेल्दी और टेस्टी भी लगता है तिल से। अब इन सभी चीज़ों को मिला करके अच्छे से फिर हम गुड़ का चाशनी तैयार करेंगे, उसको हम डालेंगे। तो देखिए गुड़ की चाशनी भी रेडी है। इसको हम अब डाल करके लड्डू तैयार करेंगे। तो देखिए अब हम गुड़ की जो चाशनी तैयार है उसको थोड़ा थोड़ा डाल करके इसको लड्डू की तरह बनाना है। तो अंदाज से डालिए, ध्यान से, और छानते हुए। थोड़ा गर्म है तो आप इसको हल्के हाथों से कीजिए और कलछी की सहायता से ही कीजिए ताकि हाथ जले ना। तो देखिए इस तरह से आपको इतना जो है चाशनी डालना है। गुड़ की चाशनी इस तरह डालिए कि ये लड्डू लड्डू सा बनने लगे। तो परफेक्ट तरीके से पड़ा हुआ है। थोड़ा थोड़ा करके डालिए ताकि ये ज़्यादा गीला ना हो जाए। और इस तरह से लड्डू तैयार कर लीजिए। एक एक करके सभी लड्डू तैयार कर लीजिए। हल्दी बनके बिल्कुल रेडी है। हल्दी के लड्डू, इसको खाइए और हमारे वीडियो को देखकर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। और हमारा यूट्यूब चैनल बिहार रेसिपी सीमा तिवारी है, उसको सब्सक्राइब कीजिए। फेसबुक पेज है, उसको लाइक कीजिए। कमेंट में ज़रूर बताइए आपको हल्दी के लड्डू कैसे लगे। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड्स, biharrecipe.com में आपका स्वागत है। मैं सीमा तिवारी आज आप लोगों को मेथी बनाने की विधि बताऊंगी। तो सबसे पहले मेथी, हल्दी या सौंठ जो भी बनाइए उसके लिए चावल भूनना पड़ता है। तो दिसंबर जनवरी के टाइम में नया चावल, नया गुड़ सब कुछ आने लगता है और बहुत ही हेल्दी और टेस्टी जो है मेथी बनता है। इसका मेथी का लड्डू बनेगा चावल से। तो उसके लिए सबसे पहले हम चावल को भूनेंगे। अच्छे से भून करके इसको मिल में पिसाइए, या फिर अगर आपका अच्छा मिक्सी हो, फाइन पीस देता हो, तो उसमें भी आप बारीक इसको बिल्कुल इसको आटा की तरह बना लेना है। तो सबसे पहले इसको भूनेंगे और फिर ठंडा होने के बाद हम बारीक पीसेंगे। तो देखिए चावल भून करके हम रेडी कर लिए हैं, लेकिन हम ज़्यादा क्वांटिटी में हम बना रहे हैं, ज़्यादा बना रहे हैं। हम 4 किलो का बनाएंगे तो हम इसको मिल में पीसने के लिए दे रहे हैं। अगर आप थोड़ा सा बनाती हैं, आप मिल का सुविधा नहीं है, तो मिक्सी में बिल्कुल बारीक पीसिए। छन्नी से छान छान के उसको पीस लीजिए। तो देखिए चावल को भून करके मिल में पिसवा दिए हैं। और अगर आपको नहीं हो तो मिक्सी में पीसिए, बताए थे पहले ही। अब हम इन सभी चीज़ों को दिखा रहे हैं। ये तिल है, ये मूंगफली दाना है, तीसी है, अलसी भी बोलते हैं इसको, ये मेथी है, काजू है, बादाम है, ये छुहारा है, गड़ी है, नारियल, और ये है किशमिश और मखाना है। किशमिश को छोड़ करके बाकी सभी चीज़ों को हम भून लिए हैं। ये है तो तिल, मूंगफली दाना और तीसी और मेथी, इन सभी चीज़ों को सूखा भूनना है, बिना घी और तेल के भूनना है। हल्के आंच पे आपको इसको अच्छे से भून लेना है। बाकी सभी चीज़ों में जैसे मखाना हो गया, छुहारा हो गया, बादाम हो गया, और ये काजू और ये है नारियल, इन सभी चीज़ों को घी में थोड़ा थोड़ा डाल करके अच्छे से तल लेना है। किशमिश को नहीं तलना है। क्योंकि अब हम भूनने के बाद इस सभी चीज़ों को, जैसे मखाना को और छुहाड़ा है, इन सभी चीज़ों को थोड़ा थोड़ा दरदरा पीस लेंगे। हल्का सा नारियल को दरदरा करना है, ज़्यादा बारीक नहीं, बिल्कुल थोड़ा खड़ा खड़ा चाहिए। मूंगफली दाना का छिलका उतार करके, और इसको भी हम पीसेंगे नहीं, बस इसका छिलका उतार देंगे। मेथी को भी बारीक बिल्कुल पीस लेना है। मेथी का लड्डू बहुत ही हेल्दी होता है सेहत के लिए, और टेस्टी भी बनता है। अब मेथी को हम बारीक मिक्सी में पीस लेंगे, बिल्कुल इसका पाउडर करना है। उसके आगे हम आपको दिखाते हैं मेथी का लड्डू कैसे बनेगा। देखिए ये सभी चीज़ों को पीस लिए हैं हल्का दरदरा, और ये मेथी है, इसको भी बारीक पीस लिए हैं। अब हम बनाने की विधि बता रहे हैं। ये चावल का आटा है, तो आप अपने आवश्यकता अनुसार रखिए। हम यहाँ 500 ग्राम का बना रहे हैं। 500 ग्राम चावल का आटा है, उसी का सभी जो है मेजरमेंट आपको बताएंगे कि कितना कितना सामग्री इसमें लगेगा। तो देखिए मेथी के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हम इसमें घी का भी इस्तेमाल होता है। अब ये 500 ग्राम में हम यहाँ 150 ग्राम घी डालेंगे, और ये अलसी है, अलसी का तेल भी इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए घी को हम गरम कर लिए हैं, बिल्कुल मेल्ट हो चुका है। घी डाल देंगे और इसमें हम लगभग
50 से 75 ग्राम डालेंगे ये अलसी का तेल है, तीसी का तेल। और अच्छे से इन दोनों चीज़ों को हम चावल के आटे में मिला लेंगे। देखिए परफेक्ट घी और तेल पड़ने का जो है इस तरह से लड्डू सा बनने लगेगा। और अब हम इसमें डालेंगे मेथी का पाउडर 100 ग्राम। इसको भून लिए हैं और बारीक पीस लिए हैं। इसमें डालेंगे हम 50 ग्राम अलसी भुना हुआ, तीसी, और 50 ग्राम हम इसमें सफ़ेद तिल डालेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसमें हम 1 बड़ी चम्मच डाल देंगे ये बादाम है, दरदरा कूटा हुआ। ये छोहाड़ा है, इसको भी डाल देंगे 2 बड़ी चम्मच दरदरा कूटा हुआ। काजू है 2 बड़ी चम्मच, और ये मूंगफली दाना है, इसे भी डाल देंगे 2 बड़ी चम्मच। और किशमिश डाल देंगे इसमें डाल देंगे ये नारियल है, इसको भी डाल देंगे 2 बड़े चम्मच। और ये मखाना है, इसको भी डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। मेथी ये बहुत ही हेल्दी होता है, मेथी का लड्डू ज़रूर खाइए सर्दी। तो देखिए सभी चीज़ों को हम आटे में मिक्स कर लिए हैं मेथी बनाने के लिए, लड्डू के लिए। और अब हम आपको दिखाते हैं गुड़ की चाशनी है। और इसमें ध्यान देना है थोड़ा चिपचिपाहट हो जाए। एक तार की चाशनी चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा और न ज़्यादा पतला। थोड़ा देखिए इतना चिपचिपाहट आनी चाहिए। तो ये चाशनी बिल्कुल रेडी है। इसको अब हम छान करके इस्तेमाल करेंगे। छन्नी से आप कलछी से निकाल करके छन्नी से छान करके इस्तेमाल कीजिए। ध्यान से, गर्म है गुड़। तो देखिए धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके, इकट्ठे नहीं। और इस चाशनी को गुड़ के लड्डू वाले बर्तन में आटे में मिलाइए। ध्यान से इसको किसी कलछी से चलाते हुए मिलाना है, क्योंकि गुड़ गर्म है। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसको हम अच्छे से इसका लड्डू तैयार करेंगे। तो देखिए गुड़ की चाशनी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से पड़ गया है। थोड़ा थोड़ा करके डालिए। इस तरह से लड्डू जब बनने लगे तब तक आपको डालना है। ऊपर से हम थोड़ा सा इसमें देसी घी भी डाल दिए हैं। और अब हम इसका लड्डू तैयार करेंगे। तो देखिए हाथों की सहायता से गोल गोल लड्डू तैयार कर लेना है। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी बना हुआ है मेथी का लड्डू। तो फ्रेंड्स हमारे वीडियो को देखकर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। और हमारा यूट्यूब चैनल बिहारी रेसिपी सीमा तिवारी है, इसको सब्सक्राइब कीजिए। फेसबुक पेज है, उसको लाइक कीजिए। कमेंट में जरूर बताइए आपको मेथी के लड्डू कैसी लगी। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड्स, biharrecipe.com में आपका स्वागत है। मैं सीमा तिवारी। आज आप लोगों को दिसंबर जनवरी के टाइम में नया चावल, नया गुड़ सब कुछ आने लगता है। और बहुत ही हेल्दी और टेस्टी जो है लड्डू बनेगा चावल से। तो उसके लिए सबसे पहले हम चावल को भूनेंगे। अच्छे से भून करके इसको मिल में पिसाइए, या फिर अगर आपका अच्छा मिक्सी हो, फाइन पीस देता हो, तो उसमें भी आप बारीक इसको बिल्कुल इसको आटा की तरह बना लेना है। तो सबसे पहले इसको भूनेंगे और फिर ठंडा होने के बाद हम बारीक पीसेंगे। तो देखिए चावल भून करके हम रेडी कर लिए हैं, लेकिन हम ज़्यादा क्वांटिटी में हम बना रहे हैं, ज़्यादा बना रहे हैं। हम 4 किलो का बनाएंगे तो हम इसको मिल में पीसने के लिए दे रहे हैं। अगर आप थोड़ा सा बनाती हैं, आप मिल का सुविधा नहीं है, तो मिक्सी में बिल्कुल बारीक पीसिए। छन्नी से छान छान के उसको पीस लीजिए। और ये काजू और ये है नारियल, इन सभी चीज़ों को घी में थोड़ा थोड़ा डाल करके अच्छे से तल लेना है। किशमिश को नहीं तलना है। क्योंकि अब हम भूनने के बाद इस सभी चीज़ों को, जैसे मखाना को और छोहाड़ा है, इन सभी चीज़ों को थोड़ा थोड़ा दरदरा पीस लेंगे। हल्का सा नारियल को दरदरा करना है, ज़्यादा बारीक नहीं, बिल्कुल थोड़ा खड़ा खड़ा चाहिए। मूंगफली दाना का छिलका उतार करके, और इसको भी हम पीसेंगे नहीं, बस इसका छिलका उतार दें। तो सबसे पहले हम गुड़ का पाक तैयार करेंगे। गुड़ का जो है चाशनी तैयार करना है। उसके लिए हम यहाँ 150 ग्राम पानी ले लिए हैं। इसमें हम डालेंगे लगभग 500 ग्राम में 200 ग्राम गुड़।
अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो या कम तो कम या ज़्यादा कर सकती हैं। तो देखिए गुड़ की चाशनी भी रेडी है। इसको हम अब डाल करके सोठ बनाने के लिए सबसे पहले हम आपको सोठ दिखा देते हैं। और सोठ के लड्डू बहुत ही लोग खाते हैं, पसंद करते हैं, सेहत के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होता है। तो चावल का आटा है और इसमें हम लगभग डाल दिए हैं, ये 500 ग्राम में हम लगभग 50 से 70 ग्राम डाल दिए हैं ये सोठ का पाउडर। सोठ का पाउडर डाल दिए हैं। इसमें हम गरम घी डालेंगे, बिल्कुल बहुत ज़्यादा गरम है। और ये खौलते हुए घी है। घी भी लगभग हम 500 ग्राम में लगभग हम इसमें डालेंगे 150 ग्राम से ज़्यादा थोड़ा सा घी है, लगभग 200 ग्राम घी डाले हैं। और इसको अच्छे से मिला लेंगे। सोठ पाउडर पर डाले हैं ताकि सभी चीज़ का कच्चापन दूर हो जाए। तो देखिए चावल का आटा, सोठ और घी अच्छे से मिला लिए हैं। इसमें डालेंगे कुटा हुआ ये छुहाड़ा है, बादाम है, और इसमें डाल देंगे नारियल है, मखाना है, और इसमें डालेंगे ये मूंगफली दाना है, फिर डाल देंगे। और ये है काजू, इसको भून के रखे हैं, इसे भी डाल देंगे। किशमिश डाल देंगे। और तिल है, और ये अलसी है, तीसी भी लोग बोलते हैं, 50 ग्राम ये भी डाल देंगे। और अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद हम गुड़ का इसमें चाशनी डालेंगे और अच्छे से इसको मिला लेंगे। गुड़ की चाशनी के साथ थोड़ा थोड़ा करके डालिए ताकि हमको इसको अच्छे से इसको भूनना है। तो देखिए परफेक्ट तरीके से इसमें गुड़ की चाशनी पड़ गई है। अगर कम हो तो थोड़ा सा और चाशनी तैयार करके इसको डालिए और अच्छे से। तो देखिए सोठ का लड्डू बिल्कुल रेडी है, इसको खाइए। इसी तरह सभी लड्डू को बांध करके। तो देखिए सोठ की लड्डू बनके बिल्कुल रेडी है। तो हमारे वीडियो को देखकर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। और हमारा यूट्यूब चैनल बिहार रेसिपी सीमा तिवारी है, उसको सब्सक्राइब कीजिए। फेसबुक पेज है, उसको लाइक कीजिए। कमेंट में ज़रूर बताइए आपको सोठ के लड्डू कैसे लगे। धन्यवाद।